गाइस फाइनली मेरा मिंत्रा से पार्सल आ गया। चलो देखते हैं मैंने क्या क्या ऑर्डर किया, और उस टाइम पे काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी मिल रहा था, तो मैंने डिस्काउंट पे सारी चीज़ें ऑर्डर की। तो सबसे पहले मैंने ऑर्डर किया है ये हुला का बॉडी वॉश, जो कि फॉक्स टेल का। पैकेजिंग तो कितनी क्यूट है इसकी, आप देख सकते हैं। मुझे तो इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी लगी। इसको ट्राई करने के लिए मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ, और ये मुझे बहुत, इसकी फ्रेगरेंस भी मुझे बहुत ही अच्छी लगी। इससे मेरा मिनिमलिस्ट का 2% फेस वॉश, मिनिमलिस्ट के प्रोडक्ट मुझे काफ़ी इंटरेस्टिंग लगते हैं, और इसमें कोई खास फ्रेगरेंस नहीं थी, और ये ऑयली स्किन वालों के लिए बेस्ट है। तो सो दिस वाज माय लिटिल मिंत्रा हॉल। आप लोग को कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा।